Welcome back, dear students. Now, welcome to DU Entrance Test 2019 Botany Paper Discussion. In this video, we are going to discuss about the Botany Test 2019 questions from question number 11 to question number 20. So, यहाँ पर इस वीडियो में हम अगले 10 questions को discuss करने वाले हैं. तो आइए शुरू करें. अगले 10 क्वेश्चंस को कौन से वो क्वेश्चंस थे और क्या कॉन्सेप्ट्स थे उन क्वेश्चंस के, और बहुत इजी क्वेश्चंस हैं. एक बार इन सारे क्वेश्चंस को आइए देख लेते हैं. क्वेश्चंस के साथ साथ, जैसा कि हम जानते हैं कि IFS इज वन ऑफ द फाइनेस्ट, और वी कैन से द इंडियाज नंबर वन इंस्टीट्यूट फॉर द प्रिपरेशन ऑफ द वेरियस टाइप्स ऑफ कॉम्पिटिटिव एग्जामिनेशंस. एंड As we know, the IFS is for all. IFS is providing all type of competitive exam preparation. So, if you are interested, if your friends are interested for the preparation of themselves for any type of competitive examination in life sciences, chemical sciences, mathematics, physics, in NEET, IIT exam, in any courses, so IFS is providing all type of courses. So remember dear friends, that is IFS for all. You can suggest to your relatives, you can suggest to your friends, they can enroll with us and they can achieve their goals in their life. So next information is about the result. You know the result of IFS, it is just a result of GATE 2020. And similarly, thousands of students, they qualify or they achieve their dreams, they achieve their goals in their life with IFS. And this goal, what they achieve, it is because of the excellent faculties of IFS in the all subjects. So we are talking about the questions from 11 to 20 in this videos. So what is 11th question? Let's see. The 11th question is, which one of the following statement is not true? Yaad rakhiye dosto, botany 2019 mein zyadatar questions jo puche gaye hain wo aise hi hain. Not true batana hai. True nahi batana hai. Sahi baat nahi batani hai, galat batana hai aapko. So the first option is, the grouping of taxa by overall similarity is called phenetics. So, ye baat sahi hai ki phenetics is a type of mechanism or method of classification in which the organisms are classified or categorized on the basis of phenetic features, that is morphological features. नेक्स्ट, वर्टिसिलास्टर इज अ कैटरिस्टिक इन्फ्लोरेसेंस ऑफ लैमिएसी. ये बात भी सही है. लैमिएसी के मेंबर्स में जो इन्फ्लोरेसेंस पाया जाता है, दैट इज कॉल्ड एज अ वर्टिसिलास्टर इन्फ्लोरेसेंस, एंड यू कैन सी द इन्फ्लोरेसेंस इनटू द डायग्राम. सो दिस डायग्राम इज रिप्रेजेंटिंग द यूनिक टाइप ऑफ इन्फ्लोरेसेंस व्हिच इज कॉल्ड वर्टिसिलास्टर इन्फ्लोरेसेंस. सो दिस स्टेटमेंट इज ऑल्सो ट्रू, दिस स्टेटमेंट इज ऑल्सो ट्रू. What about the next option? The next option is, that is, Klebsiella is a characteristic fruit of Poaceae. So, yaad rakhe dosto, Klebsiella is a unique type of fruit which is generally found in to the member of Asteraceae. So, Asteraceae फैमिली के जो भी मेंबर्स हैं उनके अंदर इस तरीके का फ्रूट पाया जाता है. पोएसी के अंदर जो यूनिक तरीके का फ्रूट पाया जाता है, दैट इज कॉल्ड कैरियोप्सिस. तो याद रखें, जो भी फ्रूट्स यूनिक तरीके के पाए जाते हैं किसके अंदर, पोएसी के मेंबर्स के अंदर, उसे क्या कहा जाता है, कैरियोप्सिस. सो जो थर्ड वाला स्टेटमेंट है, स्टेटमेंट सी इज अ रॉन्ग स्टेटमेंट. सो ग्रेन्स या फिर जो भी सीरियल्स हैं, इनके पौधे जो होते हैं वो पोएसी के मेंबर्स होते हैं, और इनके जो भी सीड्स बनते हैं, जो भी इनके ग्रेन्स बनते हैं, उन्हें कैरियोप्सिस कहा जाता है.
And that's why this statement is wrong. And this is your correct answer. What about the fourth option? Fourth option को भी discuss कर ले ताकि कुछ और information आपको मिल जाए जो हो सकता है किसी और exam में आपके काम आ जाए. That is, cremocarp is a characteristic fruit in APSC. ये सही बात है. APSC का मतलब हम coriander वाले पौधे की बात कर रहे हैं और coriander के जो भी seeds होते हैं वो cremocarp कहे जाते हैं. cremocarp वो seeds होते हैं जो bicarpillary या दो अलग अलग carpel से बने हुए हैं. We can see the two stigma present on the top. It means that entire fruit is composed of two carpels. And if you see the TS of this seed, you can see the presence of two different chambers, that is two different locules, and it is a representation that entire seed is composed of two carpels. So the seeds which is present into the members of APSC, that is called cremocarp. So ये भी एक जरूरी information है, हमें पता होनी चाहिए. हो सकता है किसी और एग्जाम में ये इंफॉर्मेशन हमारे काम आ जाए. सो नाउ नेक्स्ट क्वेश्चन. व्हाट इज नेक्स्ट क्वेश्चन? द नंबर ऑफ न्यूक्लियोसोम्स एसोसिएटेड विद वन टर्न ऑफ सेलेनॉइड कॉन्फिगरेशन इन क्रोमैटिन. सो क्रोमैटिन के अंदर जो सेलेनॉइड फाइबर बनता है एक कंटिन्यूस रिंग के अंदर अगर देखें तो कितने न्यूक्लियोसोम्स पाए जाते हैं. ये सिंपल सा क्वेश्चन पूछा गया है. यू कैन सी द इमेज विद द डिफरेंट और नंबर ऑफ न्यूक्लियोसोम. सो दीज आर द न्यूक्लियोसोम्स 1, 2, 3, 4, 5, and 6 न्यूक्लियोसोम्स. दे आर एसोसिएटेड फॉर द फॉर्मेशन ऑफ 30 nm फाइबर ऑल्सो कॉल्ड सोलेनॉइड फाइबर. सो द आंसर शुड बी 6. नेक्स्ट क्वेश्चन, अगेन वेरी इजी क्वेश्चन. That is dolipore septum. Dolipore septum is a characteristic feature of fungi basidiomycetes. Basidiomycetes ke members ka unique feature hai dolipore septum. If you are talking about the ascomycetes, zygomycetes and chytridiomycetes, they are having a other different type of or primitive type of septation in their mycelium. And dolipore septum is a unique characteristic feature of basidiomycetes members. Next question is, the Amphigynous Anthridium is found in the genus. कुछ funguses के नाम दे रखे हैं और ये पूछा गया है कि Amphigynous Anthridium कहाँ देखने को मिलता है. Amphigynous का मतलब, Amphi का मतलब होता है both. Anthridium is representing the female portion. तो ऐसा कोई एंथ्रीडियम जो फीमेल पोर्शन के दोनों तरफ या हर तरफ पाया जाता हो. तो what is exactly Amphigynous, समझने की कोशिश करें कि Phytophthora species के अंदर जनरली ये कंडीशन देखने को मिलती है. सो द आंसर शुड बी Phytophthora, विच इज रिस्पॉन्सिबल फॉर लेट ब्लाइट डिजीज इन पोटैटो. सो this portion is representing the anthridium. Anthridium is a male part and oogonium is a female part in this diagram. This circular portion is a female portion and this portion which is present below, it is a male portion. And if the male portion is present just next or any one of the side of the oocyte, then oogonium, then it is called paragynous. But if the oogonium is surrounded with जो भी मेल पोर्शन है, एंथ्रीडियम है, वो फीमेल पोर्शन को चारों तरफ से क्या कर रहा है, सराउंड कर रहा है, गोल इसे कवर कर रहा है. दिस टाइप ऑफ कंडीशन इज कॉल्ड एज Amphigynous. सो द फीमेल इज कवर्ड विद द मेल पोर्शन. दिस काइंड ऑफ कंडीशन इज कॉल्ड एज Amphigynous. एंड Amphigynous कंडीशन इज वेरी कॉमन इन द मेंबर ऑफ Phytophthora. नेक्स्ट इज, अगेन दिस क्वेश्चन इज फ्रॉम द फंगस. फंजाइ से भी बहुत सारे क्वेश्चन आते हैं. इस तरीके से जो मैं 10-10 क्वेश्चन डिस्कस कर रहा हूँ, याद रखें दोस्तों कि आप ये देखने की कोशिश करें कि किस सेक्शन से कितने क्वेश्चन आ रहे हैं. अभी तक हमने फंगस का थर्ड क्वेश्चन सॉल्व करना शुरू कर दिया है. द सेक्शुअल फ्रूटिंग बॉडी इन न्यूरोस्पोरा इज कॉल्ड. न्यूरोस्पोरा के अंदर जो सेक्शुअल रिप्रोडक्शन के दौरान बनने वाली फ्रूटिंग बॉडी है उसे क्या कहते हैं. तो
The different types of fruiting bodies are cleistothecium, then perithecium, apothecium and pseudothecium. But इनमें से न्यूरोस्पोरा के अंदर कौन सा यूनिक तरीके का फ्रूटिंग बॉडी पाया जाता है सेक्सुअल रिप्रोडक्शन के दौरान? सो इट इज कॉल्ड पेरिथीशियम. पेरिथीशियम इज अ टाइप ऑफ फ्लास्क लाइक स्ट्रक्चर विच इज ओपन फ्रॉम एनी वन ऑफ द एंड. दिस इज द ओपनिंग पॉइंट. इट इज अ फ्लास्क लाइक स्ट्रक्चर. अपोथीशियम इज अ कप लाइक स्ट्रक्चर. देन स्यूडोथीशियम विच इज नॉट पेरिथीशियम लाइक ऑफ कंडीशंस. ये भी याद रखें. जनरली इसके बारे में हम ज़्यादा जगहों पर बात नहीं करते. इट इज़ प्रेजेंट इन वेरी फ्यू मेंबर्स ऑफ फंजाई. एंड द थर्ड टाइप विच इज कॉल्ड क्लिस्टो. क्लिस्टो मीन्स कंप्लीटली क्लोज टाइप ऑफ रूटिंग बॉडी. सो ये कुछ एग्जाम्पल्स हैं जिनमें से न्यूरोस्पोरा के अंदर इस तरीके की फूटिंग बॉडी पाई जाती है. दैट इज कॉल्ड पेरी. So, perithecium should be the correct answer. Next question. A globular, hook-like, intracellular structure formed by a biotrophic fungus or oomycete for the absorption of nutrients from the host. So, koi bhi fungus ho. Generally, if they are dependent on some other living organism for their nutrition, so they take their nutrition by using a specialized or modified structure which is called haustorium. So haustorium is actually that modified structure, hook-like structure or globular structure which is responsible for absorption of nutrient from the host of any biotrophic fungi. So bada simple sa question hai. अभी तक हमने देखा कि चार क्वेश्चन जो हैं वो फंजाई के ऊपर ही पूछे गए हैं. इस तरीके से हर टॉपिक से क्वेश्चंस आ जाते हैं. बैक्टीरिया से, माइक्रोबायोलॉजी से कुछ क्वेश्चन, दैट इज माइक्रो ऑर्गेनिज्म से कुछ क्वेश्चंस, इसी के साथ साथ फंगस से कुछ क्वेश्चंस, प्लांट से कुछ क्वेश्चंस, इस तरीके से क्वेश्चंस आते रहते हैं. तो हमें उस तरफ से ही प्रिपरेशंस करनी होगी. नेक्स्ट क्वेश्चन इज अगेन फ्रॉम द फंगस. देखिए तो मैक्सिमम 10 क्वेश्चंस में मेजोरिटी ऑफ द क्वेश्चंस फंजाई से ही हैं. विच फाइलम कंटेन ऑर्गेनिजम्स दैट मोस्ट क्लोजली रिजेंबल द कॉमन एंसेस्टर ऑफ फंजाई एंड एनिमल. अब यहाँ पर अगर हमें एवोल्यूशनरी कंसेप्ट पता है तो वी कैन फाइंड आउट विच फंगल ग्रुप इज अ मोस्ट प्रिमिटिव फंगल ग्रुप. सो अकॉर्डिंग टू द एवोल्यूशन यूकैरियोटा इट इज गेट डिवाइडेड इनटू प्रोटोकिस्टा, plant, ant, animal and fungi. According to this, animal and fungi, they are the close relatives. So fungi में जो सबसे primitive group होगा वही सबसे ज़्यादा close relative होगा किसके? animals के. ऐसा एक ही group है जो कि बहुत ही close relative है animals के, and that is the members of Chytridomycota. So this should be the correct answer. तो इतना ही पता होना चाहिए था कि सबसे प्रिमिटिव ग्रुप कौन सा है फंगस के अंदर और किंगडम फंजाई के अंदर, और एनिमल के बाद फंजाई जो है वो इवॉल्व हुए हैं, या एनिमल और फंजाई किसी कॉमन एंसेस्टर से इवॉल्व हुए हैं. ये इतनी सी बात अगर हमें पता हो तो हम आराम से ये आंसर दे सकते हैं. नाउ दिस ट्री डायग्राम इज़ वेरी इंपॉर्टेंट. जस्ट गो थ्रू विद दिस वंस एंड डेफिनेटली यू विल गेट अ बेनिफिट. नेक्स्ट क्वेश्चन. The smallest known virus is, straightforward answer hai. You know the answer, you can directly give your answer. Nahi pata hai to aap answer nahi de payenge. That is tobacco necrosis satellite virus. Next question is, which one of the following contribute to the formation of peatlands? Peatlands banne mein jo sabse major contribution karta hai wo hai sphagnum moss. Sphagnum moss is one of the mostly or widely growing moss into the wetlands, and in that wetlands the accumulation of lot of sphagnum leads to the formation of peatlands. Next question, which one of the following statement is not correct? Fir se dekhiye dosto, not correct pucha gaya hai. In bryophytes meiosis occur in the gametangia to produce sperms एंड एग्स. हमें पूछा गया नॉट करेक्ट. याद रखें दोस्तों,
पूछा गया है इन ब्रायोफाइट्स मियोसिस अकर, पहला स्टेटमेंट हम पढ़ रहे हैं, मियोसिस अकर्स इन गैमेटेंजिया टू प्रोड्यूस स्पर्म एंड एग्स, गलत बात है। जब कभी भी आप लाइफ साइकिल की बात करते हो इसके ब्रायोफाइट्स की, तो मियोसिस कहाँ देखने को मिलता है? मियोसिस जनरली देखने को मिलता है इस पर्टिकुलर प्लेस पर, स्पोर बनने के समय मियोसिस देखने को मिलता है। एंड ऑल हैप्लोइड स्पोर्स दे आर गेट फॉर्म्ड, एंड दीज हैप्लोइड स्पोर्स दे आर नथिंग बट अ गैमेट। तो ध्यान रखिएगा कि मियोसिस से स्पोर्स बनते हैं, और ये जो भी हैप्लोइड प्लांट्स है जिन्हें हम गैमेटोफाइट भी कह रहे हैं, दे विल प्रोड्यूस देन सेपरेटली द मेल स्ट्रक्चर एंथ्रीडिया एंड द फीमेल स्ट्रक्चर दैट इज आर्किगोनिया, और ये हैप्लोइड प्लांट की बॉडी हैप्लोइड गैमेट्स बना देती है। सो मियोसिस इज नॉट रिस्पॉन्सिबल फॉर द फॉर्मेशन ऑफ गैमेट्स, इट इज एक्चुअली रिस्पॉन्सिबल फॉर द फॉर्मेशन ऑफ अ हैप्लोइड स्पोर दैट इज गैमेटोफाइट। तो ये एक जो है आपको पता होनी चाहिए ऐसी इंफॉर्मेशन है। देन एंथोसिरोस, ईच सेल कंटेन अ सिंगल लार्ज क्लोरोप्लास्ट, ये बात सही है। देन द नेक्स्ट दैट इज एम्फीगैस्ट्रिया आर फाउंड इन पोरेला, ये भी सही है। आप नेक्स्ट इमेज को देख सकते हैं, दिस इज द पोरेला प्लांट एंड द लोअर पोर्शन ऑफ द पोरेला इट कंटेन्स सम नॉब लाइक पोर्शन विच इज कॉल्ड एम्फीगैस्ट्रिया, दैट इज वेंट्रल लीव्स। तो ये स्टेटमेंट भी सही है। इसी तरीके से इन फ्यूनारिया द डोमिनेंट स्टेज ऑफ द लाइफ साइकिल इज गैमेटोफिटिक, ये बात भी सही है। जो डोमिनेंट फेज है पूरी लाइफ साइकिल में वो क्या है? गैमेटोफिटिक, हैप्लोइड वाला फेज डोमिनेंट है, ये वाला स्टेटमेंट भी सही है। सो अकॉर्डिंग टू दैट दिस इज नॉट करेक्ट एंड दिस शुड बी द आंसर, यही हमारा आंसर है। सो दिस इज अबाउट द 10 क्वेश्चंस, that is question number 11 to 20. Thank you, dear students.